जी गाइस, आज का जो हमारा टॉपिक है उसमें हम बात करेंगे ट्रांसमिशन लाइन से आने वाली आवाज़ों की के बारे में, या जो उधर वायलेट किस्म की लाइट जो है ग्लो करती है उसके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करें कि हमारी जो ट्रांसमिशन लाइन है उनमें से जो आवाज़ है या कोई साउंड है वो क्यों आती है, ठीक है? और इसके क्या साइड इफ़ेक्ट हैं, और ये कितने वोल्टेज की लाइन में से हमें ये हमिंग नॉइस है वो आती है। तो हम बात करते हैं कि जो नीचे मैंने टावर लाइंस बनाई हैं, एक मैंने 220 केवी की लाइन बना दी है, दो जो बड़े टावर स्टील स्ट्रक्चर के हैं, ठीक है? और उसके साथ मैंने छोटी 11 केवी लाइन बना दी है। उसमें पोल हैं और 3 कंडक्टर हैं हमारे पास। तो ये 11 के वी है, और हमने 220 के वी 3 फेजेस ले ली हैं और 220 के वी लिख दी है। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कि जो हमारा ट्रांसमिशन लाइन है उधर से आवाज़ क्यों आती है। तो बेसिकली हमने पिछले अपने टॉपिक में बात की थी कि जो कोरोना इफ़ेक्ट है उसकी वजह से हमें नॉइस आती है और एक ग्लो भी दिखाई देता है, ठीक है? तो उसमें होता क्या है, जो हमारी बड़ी ट्रांसमिशन लाइंस हैं, जैसे ही मैंने नीचे टावर लाइन में ये 2 टावर बनाए हुए हैं, इनके आपने देखो तीनों कंडक्टर में गैप है। इस गैप में क्या होता है, एयर होता है। एयर एज अ डाइइलेक्ट्रिक इधर काम कर रहा होता है, ठीक है? जब हमारे कंडक्टर में से करंट पास करता है, हाई वोल्टेज पास करता है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक फील्ड इसके इर्द गिर्द बनती है। और जो एयर में हमारे पास आयंस और इलेक्ट्रॉन मौजूद होते हैं उस पे ये फोर्स एक्ट करती है, जिसकी वजह से क्या होता है, हमारे इलेक्ट्रॉन तेज़ी तेज़ी से मूव करना शुरू हो जाते हैं। और क्या होता है, और एयर को आयनाइज कर देते हैं, जिसकी वजह से हमारा एयर जो है वर्चुअल वो कंडक्टर के तौर पर काम करता है और उसमें से करंट करता है, जिसकी वजह से हमें जो है रेनी सीज़न में, या जो बड़ी लाइनें हैं 220 केवी से बड़ी लाइनें हैं 400 केवी 500 केवी या 765 केवी की लाइनों में हमें हिजी नॉइज़ या हमिंग नॉइज़ और लाइट ग्लो नज़र आता है कंडक्टर, ठीक है? तो ये हमने बात कर ली कि इसमें क्या होता है, एयर जो है वो हमारा वर्चुअल कंडक्टर बन जाता है, जिसकी वजह से हमें जो कंडक्टर में से आवाज़ें आना शुरू हो जाती हैं, जो काफ़ी डिस्टर्बिंग होती हैं। हमें लगता है जैसे कि कोई बिजली का भी कोई झटका लगेगा या कोई नुकसान हो सकता है। उसके बाद हम आ जाते हैं कि किस वोल्टेज लाइन पे या कितने केवी की वोल्ट लाइन होगी तो उसमें से ये आवाज़ आएगी या ये लाइट ग्लो हमें नज़र आएगा। तो हम बात कर लेते हैं कि 220 केवी जो है उससे लेके जो हमारा एंड तक जितने भी बड़े केवी की लाइंस होगी, 220 केवी हो गया, 400 केवी, 500 केवी या इससे बड़ी जो लाइंस होंगी उसमें क्या होगी, हमें डेफिनेटली हमिंग नॉइस आती है। और इसके भी डिफरेंट फैक्टर इफ़ेक्ट करते हैं कि कंडक्टर किस किस्म का है, या जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसकी कंडीशन कैसी है, और उसके अलावा फ्रीक्वेंसी कैसी है, और अगर एयर कंडक्टिंग जो है एयर एज अ कंडक्टिंग ज़्यादा कंडक्टिविटी है उसकी, तो उससे भी हमें ज़्यादा आवाज़ आएगी। तो जितनी बड़ी लाइन होगी तो डेफिनेटली उतना ज़्यादा नॉइस हमें प्रोड्यूस होगी। उसके अलावा हम देख लेते हैं जो छोटी लाइनें हैं हमारे घरों के इर्द गिर्द, आप लोगों ने देखी होगी, ठीक है? डिस्ट्रीब्यूशन लाइन जिसे हम कह सकते हैं। तो उसमें क्या होता है कि आप उसके पास खड़े हो जाएं, अगर रेनी सीज़न भी होगा तो हमें कोई आवाज़ या कोई ग्लो नज़र नहीं आएगा। तो बेसिकली ये बड़ी लाइनों के लिए ही होता है।